हाँ फ्रेंड्स, इंजन इसका चढ़ा दिया हमने आता पूरा नहीं बाहर निकाला था। और ये MG की रिंगें लेके आया हूँ मार्केट से। उन्होंने बहुत चक्का डाला था, ये मिल नहीं रही थी। ये देख सकते हो आप, MG की है। तो अभी मैं फिटिंग की वीडियो आपको बताता रहूँगा, बने रहिए मेरे चैनल के साथ। यह है अल्टो 800। फ्रेंड्स, इसका 2 नंबर वाला पिस्टन हमने डाल दिया है और आपको अभी बताएंगे हम पिस्टन में रिंग कैसे डालनी है। मैंने इसको निशान लगाया है कि आपको पता चल सके। मैं आपको बताऊंगा कैसे डालनी है इसमें। तो फ्रेंड्स, ये हैं इसकी रिंगे और आप देख सकते हो इसमें आपको यो बीच में स्प्रिंग वाली रिंग होती है, उसको आपको M बनाना है। M बना के इसको डालना है, आपको W नहीं बनाना है। ये आप गौर से देख लीजिए। रिंग डालने का तरीका मैं आपको अभी बताने जा रहा हूँ। इसका W बना के नहीं फिट करना है। इसकी जो सही साइड है वो है M बना के, ऐसे M बना के इसको ऐसे M बना के फिट करना है। मैं बताऊंगा साइड कौन सी कहाँ रखनी है। भाइयों, ध्यान से देखते रहना मेरे चैनल को। ये रिंग डालने का सबसे बढ़िया तरीका है जो हम काफ़ी सालों से करते आ रहे हैं। और ये इसकी होगी हेल्पर, मतलब कि ऑयल रिंग। ये देखो इसका डायरेक्शन कहाँ जा रही है, ऐसे आपको चेक करना है इसकी रॉन्ग साइड और सही साइड कौन सी है। ये सही साइड है, ये मतलब कि ऐसे ही नीचे आएगी। ये देखो, ये डायरेक्शन अगर मैं ऊपर से करूँगा तो ये ऊपर को ही आएगी। इसकी सही साइड जो है वो ये है। ये मैं भी आपको बताता हूँ। इसकी सही साइड ये नीचे को आएगी। तो इसका जो मुंह है इधर को रखना है, ऑयल रिंग इस साइड रखना है, ये इस साइड। ये मैंने आपको मार्किंग करके इसलिए बताए। जो गजन पिन वाली साइड है उसको रखना है, M वाली रिंग डाली थी मैंने उसका। और एक का इधर आ गया और ये जो है इसका भी मैं बताऊंगा। ये देखना, ये ऊपर को कर रही है तो इसका ये ऊपर ऐसे। तो इसी के ऑपोजिट साइड जो है यहाँ पे इसका रखना है। इसका मुंह इसी के, या कंपनी ने बिंदु का निशान है, इसके सामने आपको रखना है। ये रिंग डालने का भैया तरीका है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, क्योंकि पहले पार्ट जो मैं अपलोड कर चुका हूँ। और ये इस पर लिखा है टॉप, IPSTD टॉप लिखा है। तो ये सेकंड रिंग आ गई। और ये देख लेना इसको, इसकी आवाज़ नहीं होती। और ये जो स्टील वाली है इसकी आवाज़ आपको अलग से मिलेगी, इसकी आवाज़ ऐसे कम मिलेगी, सॉरी। तो ये टॉप वाली साइड सेकंड वाली, ये रिंग सेकंड टॉप रिंग होगी, इसको बोलते हैं सेकंड टॉप रिंग। ये आगे इसमें इसको, और इसका जो मुंह है इस तरफ रखना है। पहले इधर, एक इधर, एक इधर, एक इधर। ये जो टॉप वाली रिंग है, फर्स्ट टॉप रिंग, इसका मुंह रखना है आपको इस वाली साइड, इसी के ऑपोजिट। तो इसके ऊपर भी टॉप लिखा होता है, ये देख सकते हो आप, टॉप लिखा है। तो ये आपको रखना है। एक का मुंह इधर आ गया, एक ऑयल रिंग का इधर आ गया, और एक का ऊपर वाली रिंग का इधर आ गया, एक इधर, एक इधर। इस गैसन पिन वाली साइड कोई भी मुंह नहीं होना चाहिए, सिर्फ इसका होना चाहिए जो बीच में स्प्रिंग वाली हमने डाली। तो ये था, मुझे मैंने आप मार्किंग कर रखा है। ये निशान आएगा टॉप वाली साइड। तो बस ऐसे ही पोजीशन में आपको रिंग के बीच में बिठाने है। एक बार इसको अच्छे से घुमा के देख लेना है। तो ऐसे करके आपको फिट करनी है रिंगें। ये था इसका तरीका। ये मैंने बाकी वाली पिस्टनों में डाल दी है।
वाला ये मैंने मार्क करके ले लिया है पिंच से। तो फ्रेंड्स ये इसका तरीका है। और गजन जो कनेक्टेड रॉड डालने का तरीका है, ये इसमें बिंदु का निशान है, ये आपको सीधा इस बिंदु के साथ मैच करना है। ये अल्टो 800 का ये ध्यान में रखना है, इसको इस बिंदु के साथ मैच करना है। ये जैसे ये बिंदु और ये बिंदु इसमें, ना कि घुमा के फिट करना है। तो और ये वाली जो साइड है ऑयल फिल्टर वाली साइड आती है, तो इसका भी ध्यान रखना है। तो ये थी पिस्टन में रिंग डालने की वीडियो। तो पहला पार्ट मैं अपलोड कर चुका हूँ, पॉज कर दें। तो फ्रेंड्स ये मैंने फिट कर दी है अल्टो, वो ठीक है महाराज। तो फ्रेंड्स ये थी इसकी टाइमिंग, ये मार्क है, ये वाला मार्क। तो नीचे वाली जो है वो ये वाला निशान जो है ये इस बिंदु के बराबर होना चाहिए। काटर वाले, ये वाली काटर भी ऊपर होनी चाहिए, ये वाली पूरे इस जेल वाले निशान के साथ मैच होने चाहिए। तो आपके 1 नंबर वाला जो पिस्टन ऊपर आ जाएगा TDC पोजीशन पे। और ये इस पर आप टैपेट चेक कर सकते हो। टैपेट जो है ये ठंडे वो जो है, मतलब कि इनलेट वाले इसको 8 के रखने हैं, और जो एडजस्ट वाले उसको 10 के रखने हैं। अभी ये डीले है, मैं देख रहा हूँ, मैं टैपेट करूँगा। तो टैपेट की वीडियो पहले एक बार अपलोड कर चुका हूँ मैं, इंडिका पेट्रोल की जो जेटा इंजन है। ये आवाज़ करें देख सकते हो, ये अभी मैं करूँगा। तो बाकी जब मैं स्टार्ट करूँगा गाड़ी, बाकी फिटिंग हो चुकी है, बाकी जब मैं स्टार्ट करूँगा तो फिर भी आपको उसकी आवाज़ बता दूँगा। ये देखो कितने डीले हैं, आवाज़ करेंगे इसको मैं अभी 8 के रखूँगा टैपेट गेज के साथ। तो बने रहिए मेरे चैनल के साथ फ्रेंड्स। ये थी अल्टो 800। तो इसका वजह मैंने टैपेट कवर फिट कर दिया है। आगे टाइमिंग कवर भी फिट करने जा रहा हूँ, अभी लगा दिया है। नट लगाने हैं इसके, और इन नट लगाएंगे इसका पीछे वाला। फिर इसकी जितनी फिटिंग है AC वाली सारी करके मैं आपको गाड़ी स्टार्ट करके बताऊँगा। अभी प्लग इसके नहीं लगा के। तो ये बने रहिए मेरे चैनल के साथ भैया। और जिसने भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब जरूर कर लें। बाजू में जो बेल नोटिफिकेशन है उसे भी प्रेस कर दें। और हाँ, कमेंट देना मत भूलना। अगर कोई गलती हो तो कमेंट में ज़रूर लिख देना, ताकि मेरे को पता चल सके कि मेरी वीडियो कितने देखते हैं। तो फिर अगर आप हमारी वीडियो को देखोगे तो हमें भी फिर और मज़ा भी आएगा, और हम फिर ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो आपको देने की कोशिश करेंगे न्यू गाड़ियों। थैंक यू फ्रेंड्स। ये अल्टो 800 जो है, इसको मैंने अभी रिपेयरिंग कर दिया है, इंजन जितना भी था। तो टैपेट भी कर दिए थे, टाइमिंग आपको बता दी थी इसकी। सेम पहली वाली अल्टो की टाइमिंग जो है, मैं करूँगा इसको स्टार्ट। सारी फिटिंग ओके हो चुकी है, और इसमें अभी कूलेंट नहीं डाला है, मैं करूँगा स्टार्ट। पहले मैंने इसको एक बार चेक कर ली थी, ये इसकी आवाज़ है। तो ये फैन ऑन हो चुका है, क्योंकि मैंने स्टार्ट की थी पहले। गेयर जो है आवाज़ कर रहा है, अभी गेयर की आवाज़ आती है ऐसे। तो क्योंकि 5 नंबर गलारी जो है इसमें तेल अभी तक पहुँचता नहीं है, क्योंकि गाड़ी एक साइड से उठाई थी, फिर इसका आवाज़ कर रहा है। तो जैसे हम क्लच या रेस दें दबाएँगे तो गाड़ी की आवाज़ बंद हो जाएगी। ये थी अल्टो 800, आप देख सकते हो भाई, ये अल्टो 800। इसका काम कंप्लीट हो चुका है। तो बने रहिए मेरे चैनल के साथ फ्रेंड्स।
जिसने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो बाद में जो बेल नोटिफिकेशन से भी प्रेस कर दें। ये थी अल्टो 800। चलो थैंक यू फ्रेंड्स।